और ग्राफेनाइजर 2 भी हम लोग जो है ये गाड़ी के अंदर इंजन ऑयल में डाल दिए। इससे आपके इंजन ऑयल का लाइफ डबल रहता है और इंजन का लाइफ भी बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि ये जाकर इंजन का हीटिंग कम करता है और इंजन के अंदर स्मूथनेस लेकर आता है, मक्खन की तरह हो जाता है। तो ऐसा इंजन में इसे डाल देना है। अभी डालने से इंजन के अंदर इंजन ऑयल का लाइफ डबल होता है, इंजन का लाइफ भी बढ़ जाएगा और आपके गाड़ी का जो है स्मूथनेस बढ़ जाता है, इंजन का जो हीट है वो भी कम हो जाता है और आपको ओवरऑल फ्रिक्शन नहीं रहेगा गाड़ी के अंदर, बहुत मक्खन की तरह स्मूथ हो जाएगी गाड़ी।